आज इस मशीन को हम लोग डिलीवर कर रहे हैं महाराष्ट्र मालेगांव के लिए। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, तो चलिए इसका टेस्टिंग करते हैं, ट्रायल लेते हैं और फिर आपको वीडियो दिखाते हैं पूरा। ये 1 बैग हांडी हॉपर मशीन है और ये मालेगांव के लिए अभी रेडी है, जा रही है मालेगांव। आप देख सकते हैं। चलिए इसको ट्रायल करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। हांडी घुमाता